हेलो एवरीवन। मेरे पास एक टाइप सी टू 3.5 ऑडियो जैक कन्वर्टर कल डिलीवर हुआ था। तो मुझे मिल गया था शाम को, लेकिन मैंने आज इसको अनबॉक्स किया और यूज़ किया तो ठीक ही है। अगर आप लोगों को 3.5 जैक कन्वर्टर की ज़रूरत है तो एम्ब्रेन का ये वाला जो कन्वर्टर है इसको आप ले सकते हो। ऑडियो आउटपुट अच्छा है, कोई नॉइज़, कोई डिस्टरबेंस नहीं है बैकग्राउंड में, सब ठीक है, ले सकते हो आप। मैंने पर्सनली यूज़ करके देखा है, ऐसा कोई इशू नहीं है। बस यही बोलना था, देख लीजिए ये वाला एम्पन का टाइप सी टू 3.5 ऑडियो जैक कन्वर्टर। थैंक यू।